अगर आप भी वीडियो क्रिएटर हैं और अपने लिए एक बढ़िया सी वीडियो क्रिएट करते हैं और जिसके अंदर आपको साउंड इफेक्ट एंड मीम्स की जरूरत होती है और उनको डाउनलोड करने के लिए आप दर दर वेबसाइट पर भटकते थे, बट अब आपको वहां पर भटकने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आपका भाई आपके साथ है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 3 ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूं जिससे आप अपने साउंड इफेक्ट्स एंड मीम्स को फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं बिना किसी कॉपीराइट के। तो उससे पहले इस वीडियो को कर लें सेव ताकि आप भूल ना जाओ और इस वीडियो को कर दें शेयर दोस्तों के साथ ताकि वो भी अपनी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट एंड मीम्स को डाउनलोड कर पाए। तो नंबर 1 पे जो वेबसाइट है उसका नाम है tuna.voicemode.net और जो नंबर 2 पे है उसका नाम है freesound.org और जो नंबर 3 पे आती है उसका नाम है myinstant.com। तो जल्दी से जाकर इन तीनों वेबसाइट को विजिट करें और अपने लिए साउंड इफेक्ट एंड मीम को डाउनलोड करें।